फिलीपींस में घरों की छतों में छेद करके और उसमें पानी की बोतलें भरकर एक नई और सस्ती लाइटिंग तकनीक का उपयोग किया जाता है। यह तरीका बिजली के बिना कमरे को रोशन करने का एक समाधान है, खासकर स्लम्स और ऐसे इलाकों में जहां बिजली की कमी होती है। इसमें पानी की बोतल को साफ पानी से भरते हैं और उसमें थोड़ी सी ब्लीच डालते हैं ताकि बैक्टीरिया की वृद्धि रोकी जा सके। फिर छत में एक उपयुक्त छेद किया जाता है और उसमें बोतल को डाल दिया जाता है। जब सूरज की रोशनी बोतल पर पड़ती है तो पानी के अंदर से प्रकाश परावर्तित और अपवर्तित होता है, जिससे बोतल एक तरह के बल्ब में बदल जाती है और कमरे को रोशन करती है। यह तकनीक लाखों घरों में मददगार साबित हो रही है, खासकर फिलीपींस, अफ्रीका और अन्य ऐसे क्षेत्रों में जहां बिजली की कमी है। यह तरीका दिन में ऊर्जा इकट्ठा करने के लिए एक सौर पैनल का उपयोग करता है और रात में इसे प्रकाश प्रदान करने के लिए काम आता है। इससे बिना बिजली के घरों में प्राकृतिक प्रकाश की व्यवस्था हो जाती है